सत्यासाठी आमची धडपड महाराष्ट्र आहे ना मराठी सगळे आम्ही अदलाबदल करत असतो कधी मी मुख्यमंत्री असतो कधी मग शिंदेने त्याला कधी डोळा मारला की दाढीवर हात फिरवला आगे झाल्या जा जागेरा नाही तर हनाकोंडा आज एकीकडे लावणी दुसरीकडे अजून कुठलं आंदोलन मी सडाफटींग माणूस आहे तुमच्याकडूनच व्याजाने आणि उसने घ्यावे लागतील सुपारी फुटली आहे तयार आहे तुम ना तुम्ही सगळे आम्ही अदलाबदल करत असतो कधी मी मुख्यमंत्री असतो कधी मग शिंदेने त्याला कधी डोळा मारला की दाढीवर हात फिरवला जागे राह नाहीतर हनाकोंडा आजगा एकीकडे लावणी दुसरीकडे अजून कुठलं आंदोलन मी सणाफटिंग माणूस आहे तुमच्याकडूनच व्याजाने आणि उसने महानगर पालिका का अमरावती शहर में जोरों से प्रचार चल रहा है लेकिन शेख जफर का जाफर नाम आता है वहाँ पर हर मुसलमान एक हो जाता है ये शख्सियत कैसी क्या है। Myri生活, ईमानदारी से नहीं बात। कैंपेनिंग करने की कोशिश की मैंने लेकिन कई मुस्लिम समाज से भी कहने की ये बात हुई कि जो शेख जफर साहब के घर पर कोई भी जाता है तो खाली हाथ नहीं आता ये बोलने की बात नहीं है ये तो मालिक की बात है कई तो सालों से विकास काम यहाँ पर हो रहे हैं ऐसी उम्मीद मुस्लिम समाज पर है कि अभी चल कर आ सकते ऐसा क्यों काम तो हो रहा है इंशाल्लाह होता रहेगा काम और काम के भरोसे भी लोग चलते रहते कारण नहीं हो तो जाएगा कि महाराज पर ईमानदारी से लोगों के साथ वीडियो जान से समझे वो हमारे लिए महत्व है हम उनसे ईमानदारी से जुड़े रहे अपने साथ के जफर साहब कहने की कोशिश की लेकिन आज ऐसा लग रहा है माहौल तो गरम होना ही है लेकिन 15 तारीख के बाद में रिजल्ट आना है लेकिन प्रभाकरमांक का 4 और 15 में ऐसा लग रहा है शेख जफर भाई के पीछे हर मुसलमान जुड़ा जोड़ा इसके इलेक्शन में किंग शेख जफर साहब ही से दिखने वाले इतना सच है ये तो आने वाला वक्त ही बताए लेकिन प्रभात क्रमांक पंद्रह में चारों भी उम्मीदवार चुनकर आएंगे हर मुसलमान के चेहरे पर खुशहाली दिख रही है मैं कैमरा के साथ महाराष्ट्र नान मराठी विदर्भ शासन एपीजे न्यूज के साथ नासिर शाह अमरावती सत्यासाठी आमची धडपड महाराष्ट्र नाथ म्हणजेच मराठीला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनला क्लिक करा आणि रहा अपडेट